इधर का रास्ता ऐसा है कि पता नहीं चलता किधर से गाड़ी उतारे यार। हो भाई चक्का स्लिप मार रहा है। एक गियर में करो, एक गियर में करो। पहले एगो पार होगा उसके पीछे देख। ओ हो गाइस हम लोग पूरा जंगल में पार कर दिए हैं। रास्ता देखो यहाँ पर पहुँच गए और यहाँ पानी चल रहा है बहुत झरना से कि हम लोग मंजिल के और ज़्यादा करीब है, दूर नहीं है। ये देखो तो बस आगे हम लोग बढ़ने चलते जा रहे हैं धीरे धीरे जंगल की ओर अंदर में। अब वो लोग देखो हाँ इंतजार कर रहा है आगे। तो बस हम लोग मंजिल के पूरा एडवेंचर में बहुत मज़ा आ रहा है बॉस। ऐसा एडवेंचर आप लोग भी करना चाहिए और चलते रहिए। कभी ना कभी प्लान बना लीजिए दोस्त लोग के साथ। बुढ़ापा में आपको फिर नहीं मिलेगा ये चीज़। ये देखिए प्रिंस चला रहा पूरा अभी। क्या प्रिंस बैठ में रोक दो, आगे हमको भी बिठा लो। तो प्लान करके निकल जाना चाहिए ना। हाँ, दोस्त के साथ अगर प्लान बने ना भाई तो उस प्लान को कैंसिल नहीं किया जाता है, बल्कि और मजा लेना चाहिए। हमको ही हम बोले थे इसको, तो मगर लेट हो रहा था, हम लोग सोचे कैंसिल हो जाएगा, मगर फिर भी हम बोले चल उम्मीद। तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज का जो वीडियो जो कि काफ़ी स्पेशल होने लगा, क्योंकि आज हम आपको एक ऐसा जगह लेके जाएंगे जो कि अभी तक तो हमको भी नहीं पता है कि कहाँ जाएंगे। लेकिन अभी हम साहब को कॉल किए हैं तो उसको बोले कि भाई हम लोग रोज़ कुछ ज़्यादा ही सिंपल ब्लॉग बन रहा है, तो कुछ ऐसा इस बार करो ना कि थोड़ा रास्ता थोड़ा बना दे डेंजर। क्योंकि अभी हम लोग हैं झारखंड में, और झारखंड में आप लोग जानते हैं कि झारखंड में कुछ रह चाहे नहीं, लेकिन पहाड़, नेचर, प्राकृतिक सुंदरता बहुत ही ज़्यादा है। तो वही हम साहब को कॉल करके बोले कि चलो आज हम लोग को थोड़ा जंगल एरिया में चलते हैं, क्योंकि काफ़ी बहुत दिन हो गया ना। आप लोग जैसा जानते होंगे कि मेरा पहले का वीडियो में ज़्यादा जंगल उंगल वगैरह ही रहता था ना, तो झारखंड का इसी से नाम ही है, समझे, हिली एरिया है झारखंड। तो हम लोग सोच रहे हैं कि आज थोड़ा कुछ अलग जगह चलते हैं, आप लोगों को थोड़ा कुछ अलग दिखाते हैं। क्योंकि हिडन वाटरफॉल, अब आप लोग समझ जाइए, अभी हम लोग जो जगह में जा रहे हैं वो काफ़ी हिडन वाटरफॉल है, तो वहीं पे हम लोग जाएंगे। साहब को बोले कि चलो लड़का लोग को फ़ोन उन करो, फिर हम लोग निकलेंगे सब साथ में। तो क्योंकि आज का देखिए धूप अभी निकला है, तो सोचे कि आज थोड़ा देखिए घर में रहते रहते उतना मन नहीं लगता, तो सोचे कि चलो थोड़ा कहीं ना कहीं थोड़ा घूम के आते हैं। तो वही हम साहब को भी कॉल करके बोलें, तो बोला कि ठीक है आओ, फिर हम लोग साथ में निकलेंगे सब। तो आगे आप लोग को वीडियो दिखाएंगे, काफ़ी मज़ेदार वीडियो होने वाला है। क्योंकि आज का जो थोड़ा रास्ता रहेगा ना, थोड़ा ऑफ रोडिंग रास्ता रहेगा, और ये वाला देखिए बाइक यहाँ पे रहेगा, तो यही बाइक से जाएंगे। तो चलिए आप लोग को मिलते हैं आगे, जब तक के लिए बने रहे, काफ़ी मस्त वीडियो भाई। तो अभी हम लोग फाइनली देखिए इधर झंडा चौक है, इधर से हम लोग निकल रहे हैं, और ये है इधर से अभी हम लोग को जाना है। फाइनली अभी हम लोग यहाँ पे आए थे बिरयानी लेने के लिए। आप लोग को आगे दिखाएं, क्योंकि उधर जाएंगे तो हम लोग को थोड़ा भूख वगैरह भी लग जाएगा। तो इधर देखिए इस गाड़ी से हम लोग जाएंगे, तो इसमें हम लोग का बिरयानी वगैरह सारा कुछ रखा हुआ है। वीडियो तो नहीं कर रहे चलेगा, अब सीधा जंगल में एंट्री होगा ना साहब। तो फाइनली अभी आप लोग का जो चीज़ सोचे थे वहाँ का जाने का समय आ गया। फाइनली ये रहा कर्मा, यहाँ से हम लोग को अंदर हिलना पड़ेगा इस एडवेंचर टूर के लिए। फाइनली हम लोग उतरे हैं कोल्ड ड्रिंक लेने के लिए, क्योंकि अभी हम लोग जैसे फाइनली ले लिए हुए थे बिरयानी, तो सोचे चलो कोल्ड ड्रिंक भी उसके साथ में रहना चाहिए। तो अभी हम लोग वही कोल्ड ड्रिंक लेने के लिए रुके हैं, फिर उसके बाद हम लोग को सीधा जंगल में ही हो जाएगा एंट्री। तो इसी कारण सोचे कि जंगल जाने से पहले ही थोड़ा जो खाने पीने का थोड़ा सामान है ले लेते हैं। तो अभी हम लोग फाइनली यहाँ से चलिए निकलते हैं अब आगे। अभी हम लोग फाइनली यहाँ से हम लोग का जंगल का सफर अब कुछ देरी के बाद हम लोग का स्टार्ट होगा। तो आगे आप लोग को दिखेगा कि किस तरह का हम लोग का बाइक जाएगा, पूरा मतलब रोड जो ऐसा पूरा ऑफ रोडिंग है। तो आप लोग बस इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रोड है। अब जैसा आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर से कुछ देरी के बाद सीधा जंगल में एंट्री होने वाला है, और आप लोग देखिए जंगल का शुरुआत अब सीधा यहाँ से होने वाला है। फाइनली देख रहे हैं कि कुछ रास्ता आप लोग को पता चल रहा होगा कि किस तरह का यहाँ से रास्ता आप लोग को देखने को मिलेगा। ये देखिए पूरा एकदम ऑफ रोडिंग रोड है भाई। अरे भाई लगता है उतरना पड़ेगा क्या? ओहो पूरा डेंजर रोड भाई, आराम से चलना है एकदम। अरे रे रे आराम से एकदम। तो फाइनली आप लोग जैसा ये देख रहे हैं कि इस तरह से हम लोग का रास्ता दिख रहा है। ये रास्ता नहीं भाई, ये एकदम अलग ही। उतरो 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 भाई, ये गजब का रोड है भाई, देख लीजिए आप लोग। जैसे यहाँ पर से देख के आप लोग को पता चलता होगा कि यहाँ का, अगर आप लोग आ रहे हैं यहाँ का ये जो हिडन वाटरफॉल है, इसका नाम हिडन वाटरफॉल दिया जा रहा है। ये देखिए पूरा रास्ता किस तरह से पूरा रास्ता दिया हुआ है। लेकिन अभी हम लोग देखिए इस तरह का रास्ता से जाना पड़ रहा है, क्योंकि आप लोग को हम बताए थे जैसे कि आप लोग को ऐसा वीडियो मिलेगा कि रास्ता का कोई अता पता नहीं रहेगा, क्योंकि जंगल में इधर पूरा एकदम हिली एरिया है। तो इधर का रोड भी कुछ इसी प्रकार का, तो आगे आप लोग को और भी कुछ इसी प्रकार का रोड दिखेगा। और देखिए भाई पूरा एकदम हर जगह पूरा इसी तरह का पूरा रोड एकदम गया हुआ आगे तक। देखो रोड इतना डेंजर हो गया कि अब हम लोग को पैदल चलना पड़ रहा है, क्योंकि हमको पहले से पता था कि ये जो रोड है इसमें हम लोग को इसी तरह से जाना पड़ेगा। देखिए
पूरा एकदम गजब का रोड है भाई। पता नहीं कि इसके लिए इतना दूर हम लोग, देखिए पूरा हम लोग को पैदल चलना पड़ रहा है। ऐसा रोड है ना वो भाई गॉड। हम लोग फाइनली पूरा जंगल की ओर तरफ एकदम एंट्री हो गया भाई। जैसे जैसे रास्ता आ रहा है एकदम मंजिल काफी कठिन दिखाई दे रहा है। अब लोग जैसा देख सकते हैं कि ये एरिया एकदम पूरा उसी तरह सा है जैसा हम वीडियो में देख के आए थे। ये रास्ता इतना आसान नहीं है जितना कि आप लोग सोच रहे हैं, बहुत ही ज्यादा कठिन रास्ता है। ओह माय गॉड। ओह उतरो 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 भाई गजब। आप लोग को हम दिखाते हैं कि आगे का देखिए किस तरह से रास्ता। चलो आगे चलो, चलो आराम से ले चलना भाई गाड़ी को एकदम। अरे जो रास्ता है उधर से चलो, शॉर्टकट उटकट मारेगा और लॉन्ग कट चल जाएगा। ओहो भाई चक्का स्लिप मार रहा है। एक गियर में करो, एक गियर में करो। ओहो चलो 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 उधर से चलो, हम लोग आते हैं आराम से। एक के गियर में चलना आराम से। और इधर देखो भाई रास्ता कितना कठिन है भाई। आप लोग को हम बोले थे ना कि एकदम पूरा एडवेंचर रास्ता में जाएंगे, तो बस हम लोग को यही रास्ता का इंतजार था। ऐसा वीडियो आप लोग को देखने को मिलता रहेगा। और जैसा आप लोग को हम बोलते हैं कि हमको इस तरह का मतलब ऑफ रोडिंग रास्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो भाई, ताकि आपका भाई हिमालयन ले ले ऑफ रोडिंग के लिए। देखो भाई पूरा रास्ता। और ओहो फाइनली देखिए पानी का शुरुआत हो गया। ओ भाई चलो चलो आराम से एकदम बढ़िया से। तो इधर से देखो भाई चल रहा है एकदम आराम से आराम से। अरे पार हो पहले एगो, अरे पहले एगो पार हो उसके पीछे देख। ओहो गजब। फाइनली आप लोग जैसा देख रहे हैं कि यहाँ पर का रास्ता बहुत ही ज्यादा कठिन है। जैसा आप लोग देखे कि इधर से किस तरह से हम लोग आए, तो आप लोग को आगे भी दिखाएंगे। इसी तरह का पूरा एडवेंचर रास्ता हम लोग का चालू रहेगा आगे भी। अभी देखिए आप लोग को आगे का रास्ता। अरे भाई लगता है उतरना पड़ेगा, उधर जाओ। ओ भाई गजब। चलो चलो ये देखो भाई ये रास्ता है भाई हिडन वाटरफॉल। मतलब जब से इस रास्ता में आए सिर्फ और सिर्फ पैदल ही चलना पड़ रहा है। मतलब देख लो भाई ये रास्ता कितना डेंजर। आराम से चलना आराम से। ओ हो रास्ता ऐसा है ना भाई गजब का रास्ता। लेकिन देखने ओहो कि इधर चढ़ाना पड़ेगा रे गजब। ओ पूरा काफी डेंजर रोड है भाई यहाँ का। आराम से काफी आराम से। पूरा एकदम ऑफ रोडिंग। देखिए दो बिहारी सब पे भारी। तो आगे का रास्ता आप लोग को, अरे आगे भी रास्ता ऐसे है कि ठीक है बढ़िया और भयानक है। ओ भाई चलो फिर आगे का रास्ता का मजा लेंगे। ऐसा रास्ता है काफी ज्यादा मजा आएगा। क्या साहब तुमको कैसा लग रहा है? मेरे को डर लगने लगा बहुत। आज में डर का माहौल पैदा हो गया है रास्ता से। ऐसा रास्ता और इससे भी आगे डर जाएगा। इतना मस्त है ना। चलो चलो माहौल पूरा क्रेज होने वाला। देखो बस आगे क्योंकि इतना रास्ता गंदा चल रहा है ना, गाड़ी का तो पूरा धजिया उड़ा दिया। वो पैसा वसूल हो गया गाड़ी का। क्या तुम बोलना चाहेगा? ये बाइक तो तुम्हारा ही है। मजा आ रहा है लेकिन रोड दिखाइए, रोड देखो भाई। ओहो स्कूटी का चक्का या टर्निंग में चक्का है। तुम लोग को बोले थे थार रोड लेकर। क्या गाड़ी लेकर आ रहा है रे? आराम से चलो आराम से। ये देखो भाई यहाँ पर भी एक रास्ता, मतलब ये जहाँ तक आपको नजर पड़ेगा ये पूरा रोड ही पूरा इसी टाइप का है। ये देखो भाई यहाँ पे आने से पहले आप लोग ये वीडियो पूरा देख के आएगा, क्योंकि स्टार्ट पता चल रहा है। क्योंकि आप लोग देखिए स्टार्ट पता चल रहा है कि स्टार्ट अगर ऐसा होगा तो सोचिए आगे कैसा रास्ता हो सकता है। देखिए थोड़ा मोड़ा पानी आप लोग को पहाड़ से देखने को मिल रहा होगा। और ये देखिए गाड़ी निकल रहा है हम लोग का आगे से। चलो चलो चलो। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा है ऊपर से, मिनी वाटरफॉल। अभी और भी ऊपर जाएगा, पता नहीं ऊपर जा रहा है कि नीचे। ओ भाई काफी डेंजर रास्ता लग रहा है भाई। मंजिल करीब है। काफी मजा आ रहा है भाई। हम इसीलिए साहब को गाड़ी चलाने देंगे कि चला साहब। तो देखो भाई पूरा मतलब इधर सिर्फ और सिर्फ पहाड़ी वाला ही एरिया। ओ हो ओ भाई देख रहा है
ये रोड ऐसा है ना कि अगर हल्का फल्का सा भी मिस्टेक होगा तो सीधा मतलब सीधा चट्टान ही सिर्फ दिखता है, और वैसा कुछ है नहीं यहाँ पे। सिर्फ और सिर्फ पहाड़ के कारण ऐसा दिख रहा है कि सिर्फ पहाड़ पे ही। देखिए आप लोग को आगे का भी इसी तरह रास्ता दिखेगा पूरा। मतलब भाई ये हिडन वाटरफॉल नहीं है, ये मौत का दूसरा नाम हो सकता है। इधर देखिए किस तरह का पूरा रास्ता है, काफी मजा आ रहा है। चलो आगे ही चलो भाई, आगे में ही देखो इससे बढ़िया पैदल आ जाते रे अगर ऐसा रास्ता था तो पैदल आते नहीं तो साइकिलों लेकर आ जाते तो बढ़िया रहता देखो भाई पूरा मतलब गजब का रास्ता है भाई, पूरा एकदम। वृंदाहा से भी ज्यादा हैवी है। क्या क्या? वृंदाहा से भी ज्यादा हैवी है ये रोड। अरे भाई का वृंदाहा तो रोड बना हुआ है, लेकिन इधर का कोई रोड नहीं है। जैसा मतलब बना है उसी तरह से सिर्फ चलना है इधर का। हम लोग फाइनली आप लोग जैसा देखे कि यहाँ तक का जो रास्ता था कितना आगे और भी इसी तरह का रास्ता है। बढ़िया है, बस आगे जाना है। बस अब आगे से क्या, अब आगे से और कितना मिनट का रास्ता है? वही 5-10 मिनट का रास्ता। अब आगे से सिर्फ पैदल जाना पड़ेगा। पैदल जाना पड़ेगा, 5 से 10 मिनट का रास्ता है। आप लोग ऐसा ये रास्ता देखे तो अगर आप लोग आइएगा तो सोच समझ के, क्योंकि आप लोग अगर आइएगा तो कम से कम 4-5 लड़का के साथ ही आइएगा तो ज्यादा मजा आएगा। गाड़ी किधर जाएगा? इधर से जाएगा? किधर जाएगा? इधर? कहाँ पे? अच्छा आगे से रास्ता है। अच्छा लेकिन रास्ता इधर से है ना? अच्छा अच्छा चलो आगे से ही फिर चलेंगे। किस तरह आगे का भी मतलब पूरा रास्ता भाई इसी तरह का है। अगर आप लोग आइएगा भाई तो एक बार सोच समझ के। ओ हो अरे भाई चक्का पूरा स्लिप कर कौन रे साहेब, एक घूम से बच के नहीं रे ओहो साहेब साहब ब्लॉगर साहेब भाई रास्ता एकदम पूरा डेंजर है भाई, गजब। ये रास्ता में मत आओ तो फायदा है कोई फायदा नहीं रास्ता में ना। डैम चल जा, इससे बढ़िया भाई डैम चल जा, सो बढ़िया। क्या बोलता है? इतना दूर नहा के घर। तो आगे भी इसी तरह रास्ता है क्या? नहीं आगे थोड़ा बढ़िया है। ये सब का प्लान था साहब, जो हम लोग का भाई है, लेकिन क्या बोले दुख भरी बात है, रास्ता है साहेब का ही सब रास्ता का प्लानिंग रहता है। देखो गाइस यहाँ तक का रास्ता, आप लोग को तो रास्ता का तो खैर अनुमान लग ही गया होगा कि यहाँ का किस प्रकार का रास्ता है। अब हम आप लोग को सीधा झरना दिखाएंगे। देखिए यहाँ का किस प्रकार का रास्ता है, लेकिन रास्ता बड़ा मस्त है ना है रास्ता। इसके लिए खाली बढ़िया ड्राइवर चाहिए, लेकिन एडवेंचर करना है तो इधर आइए। तो एक नंबर रोड था भाई। और अभी हम लोग जाएंगे वहाँ झरना पर, तो आप लोग को उधर ही जाकर दिखाएंगे। रोड तो आप लोग को दिखाएं तो आप लोग कमेंट में बताइए कि ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा भाई। मजा तो आया होगा पक्का। लाइक सब्सक्राइब सब करो भाई। आगे आप लोग को और भी आगे दिखाएंगे क्या क्या रहेगा, सो बने रहो भाई। फाइनली साहब को गाड़ी दे दी, क्योंकि ये पूरा पत्थर वाला एरिया समझे, तो चक्का कहीं ऊपर रहता है कहीं नीचे रहता है। ये देखो भाई अभी भी रास्ता पूरा इसी तरह का है। तब साहब को लेकर चल दिए। अब हम आपको सीधा लेकर चलते हैं आगे, अगर वैसा कुछ दिखेगा तो, क्योंकि देखिए इधर से पानी वगैरह तो आ रहा है। अब कहाँ तक जाएगा उसका कोई हिसाब नहीं है, तो चलिए आगे आप लोग को लेकर चलते हैं। तो अभी हम लोग फाइनली आ चुके हैं भाई, जिसके लिए पूरा इतना रोड हम लोग पूरा कठिन में गुजारे एकदम। तो फाइनली अब वो जगह पे आ गए हैं, और इधर से कुछ पानी का हमको आवाज सुनाई देने लगा, तो हम समझ गए कि इधर ही है। और बाकी देखिए उन लोग आगे निकल गया, क्योंकि यहीं पर है, क्योंकि उन लोग को पता है गाड़ी वगैरह सारा यहीं पे लगेगा। और फाइनली पानी का आवाज आने लगा भाई। और ये देखो साहब, क्या साहब कैसा लगा रास्ता? इंतजार करे कहीं खो ना जाए। अरे भाई हम कैसे खो जाएंगे यार। ये मिनी वाला आगे अच्छा आगे आगे उधरना बड़ा आगे, पैदल चलना पड़ेगा धीरे धीरे। ओ भाई तुम जाके रास्ता पकड़। अच्छा गाड़ी उड़ी यहीं पे सबका लगता है? लगा दिए दोनों का। अच्छा हैंडल वैंडल सब लोग है ना? हम लोग का गाड़ी वगैरह यहाँ लगा दिए हैं। चलो भाई अब चलो हम लोग आगे। अब आगे आप लोग को दिखाते हैं झरना कौन किसके लिए हम लोग इतना दूर से आए, पागल नहीं है। अभी हम लोग फाइनली देखिए पहुंच गए हिडन वाटरफॉल ऑफ कोडरमा। ये देखे यहाँ से पानी का बहाव हम लोग को दिखने लगा, और रास्ता काफी कठिन होते नजर हुए आ रहा है। ये देखो रास्ता, अरे लग रहा है पुष्पा का शूटिंग में जा रहा है क्या चलो चलो ये देखो भाई काफी मस्त जगह, आज लग रहा है कि कहीं आए हुए हैं न, कहे मजा आ रहा है एकदम ठंडा ठंडा, पूरा एकदम मजा आ रहा है भाई आज। तो अभी हम लोग देखिए यहाँ से रास्ता यहाँ से चालू होता है हिडन वाटरफॉल का, और देखिए पीछे इसी तरह का बना है भाई। फीलिंग आ रहा है भाई, एक नंबर फीलिंग है। अगर आप लोग आना चाहते हो तो पता नहीं तुम लोग को जिससे कांटेक्ट करना होगा करना, हमको नहीं पता। रास्ता मजा आ जाएगा, लेकिन काफी बढ़िया जगह है ये देखो भाई सब कोई जा रहा है इधर, मतलब
पूरा पानी है। आप लोग जैसा पीछे की ओर से भी देख रहे हैं तो लगभग अभी तक हम लोग 1 किलोमीटर से इसी तरह का रास्ता में ही आ रहे हैं पूरा पानी के। और अभी हम लोग देखिए जिस जगह के लिए हम लोग जा रहे हैं, अभी तक तो हम पहली बार आए, तो आप लोग को आगे दिखाते, देखिए पूरा इसी तरह से पूरा पानी का बना हुआ है पूरा। अभी हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं। जो आप लोग देखे कि इतना रास्ता से हम लोग किस प्रकार से आए, तो वो रास्ता का आखिर हम आपको यहाँ का झरना दिखा। ये देखो भाई इधर का वाटरफॉल मजा आ रहा है। ये देखो भाई यहाँ का झरना। फाइनली ये देखिए पीछे हम लोग का झरना, ये यहाँ का कोडरमा का हिडन वाटरफॉल आप लोग ऐसा देख रहे हैं। तो आप लोग बताइए आप लोग को कैसा लगा ये झरना, और काफी मजा भी आ रहा है ये झरना देखने में। ये देखो गाइस फाइनली हम तो फिलहाल नहाएंगे नहीं, नहीं भाई हम नहीं नहाए वो। ये देखो भाई ओहो काफी ज्यादा मजा आ रहा है। अभी हम लोग फाइनली जैसा कि आप लोग देख लिए, तो ये है कोडरमा का हिडन वाटरफॉल। तो आप लोग कमेंट में बताइए कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आप लोग इसी तरह आगे का अगर और कोई किसी का जगह का अगर और वीडियो चाहते हैं तो आप लोग कमेंट कीजिए। आप लोग के लिए वहाँ पे जाकर आप लोग के लिए वीडियो बनाएंगे। और यहाँ पे देखिए हम लोग फाइनली अब यहाँ से निकलेंगे, और ये लास्ट बार देख लीजिए यहाँ का कोडरमा का हिडन वाटरफॉल। इसका नाम तो नहीं पता है। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।